नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमन सिंह। सिद्ध हर्बल रेमेडीज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये अक्टूबर का लास्ट वीक चल रहा है, मौसम बदल रहा है, तो जाहिर सी बात है इसमें सभी लोगों को सर्दी की समस्या, खांसी की समस्या, ये आम बात है। ऐसे में मुंह का स्वाद भी बदल जाता है। तो मैं आज आपको एक बहुत ही अच्छा, स्वादिष्ट और स्वास्थ्यवर्धक अचार के बारे में बताऊंगी। ये अचार है अदरक का, जिसमें आपको ऑयल नहीं डालना है। बिना ऑयल के ही ये एकदम मतलब स्वास्थ्य के लिए बहुत ही उत्तम अचार रहेगा, जिससे आपका जो गले में प्रॉब्लम है, गले में कभी कभी खिचखिच होने लगता है, तो खिचखिच की समस्या नहीं रहेगी। सर्दी अगर महसूस हो रही तो सर्दी नहीं रहेगा, और जो आपके मुंह का स्वाद चेंज हो जाता है सर्दी खांसी की वजह से, वो ठीक हो जाएगा और खांसी की भी समस्या नहीं रहेगी। किसी को अगर भूख नहीं लग रहा है तो उसको खुलकर भूख भी लगेगा। तो ये बहुत ही उत्तम और लाभकारी अचार है। चलिए हम आपको आज बताते हैं कैसे बनेगा। दोस्तों, ये नींबू है। नींबू में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। यह पेट के लिए, गले के लिए और स्किन के लिए, हर चीज़ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये कब्ज किसी को है तो कब्ज की समस्या है, उससे छुटकारा दिलाता है हर प्रकार से ये। और विटामिन सी का तो इसमें बहुत ही प्रचुर स्रोत है। तो इसमें हमें बस नींबू की ज़रूरत है, सेंधा नमक, अजवाइन जो है आपका जो गैस की समस्या है या किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा है तो उस समस्या को दूर करता है। सेंधा नमक, अगर कोई बीपी ब्लड प्रेशर का पेशेंट है तो उसका जो रक्तचाप है वो भी सही करता है। और सेंधा नमक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही उत्तम होता है, बहुत ही गुणकारी होता है। और अदरक, दोस्तों, अदरक वात, पित्त, कफ, त्रिदोषनाशक होता है। ये तीनों का ही जो रोग, इन तीनों की जो रोगी है उनका रोग दूर कर देता है। ये भूख भी, इससे भूख खुलकर लगती है, और गले में खराश है वह भी दूर हो जाता है, कब्ज की समस्या वह भी दूर हो जाता है। और अगर आप इन सब का मिश्रण एक कर देंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही अच्छा और बहुत ही गुणकारी अचार बनेगा। आप मतलब एक बार इसको चखेंगे तो फिर बार बार इसको बनाते रहेंगे ही। और इसमें दोस्तों तेल बिल्कुल ज़रा सा भी तेल नहीं पड़ेगा। तो चलिए बताते हैं इसमें क्या करना है। पहले आप इसमें अजवाइन डाल लें। अजवाइन आप, ये मैंने 250 ग्राम अदरक लिया है। और दोस्तों, ये नींबू मैंने 250 ग्राम के लगभग ही नींबू था। इसको मैंने पहले ही इसमें निचोड़ कर रख लिया था। तो ये मेरा नींबू पहले से मैंने इसको निचोड़ कर गार कर रखा हुआ है। तो ये हम अदरक मैंने बारीक अपने हिसाब से कट कर लिया है। कोई गोल है, कोई लंबा है, तो आप जैसा चाहें उसको छीलने के बाद कट कर लीजिए। कट कर धुल कर 5-10 मिनट के लिए रख दीजिए। ये मैंने 5-10 मिनट के लिए रखा हुआ था। ये ऐसा सूख गया है, देखिए इसमें पानी बहुत कम है। अब इसको हम इसमें जो है एक गिलास में इसमें हम इसको रख लेंगे। पर इसमें जो अजवाइन है, ये अजवाइन हम इसमें डाल देंगे। मिक्स हो गया हमारा। ये मैंने कांच का गिलास लिया है। आप चाहें कांच के किसी उसमें बनाने के बाद आप चाहें तो इसको कांच के, आपके पास कांच का कोई डिब्बा है, कोई है एयर टाइट डिब्बा, तो उसमें रख दीजिए, या तो प्लास्टिक में रख दीजिए। और आप इसको बनाने के बाद फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो फ्रिज में अगर रख देंगे तो लंबे टाइम तक चलेगा। अगर आप वैसे रखते हैं, धूप में रख कर वैसे ही खाते हैं, तो ये 15 से 20 दिन तो आराम से चल जाएगा। लेकिन मुझे लगता है कि इतना स्वादिष्ट होता है कि ये वैसे ही बन जाएगा। इसमें आपको 15-20 दिन रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरा इतना आया है, मैं इसको बाद में बनाऊँगी। इसको इतना, इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दें। किसी किसी को कम हल्का नमक अच्छा लगता है, किसी किसी को ज़्यादा नमक अच्छा लगता है। तो इसमें हम नमक इस तरह से किनारे किनारे डाल देंगे, क्योंकि ये नीचे अभी चला जाएगा नींबू में, उसके बाद ये भिन जाएगा। अब ये दोस्तों, मैंने जो नींबू का रस ये यहाँ पे रखा हुआ है, ये नींबू का रस इस गिलास में डाल देंगे। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं इसमें, ये देखिए रस मेरा यहाँ पे आ रहा है। ये इसी रस में पकता रहेगा। धूप निकले तो आप उसे धूप में रख दीजिए और इसमें से आप अचार निकाल कर खाइए। बहुत ही स्वादिष्ट होता है, बहुत ही अच्छा लगता है।
और इससे खुलकर भूख भी लगती है, कब्ज की समस्या नहीं होती है, अगर सर्दी है, खांसी है, वह भी दूर हो जाता है, मुंह का स्वाद भी अच्छा हो जाता है। ये देखिए, इसकी खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है नींबू की। दोस्तों ये हमारा 1 ही घंटे के अंदर ये हमारा तैयार हो जाएगा। हम चाहें तो इसे खा सकते हैं। मैं इसे थोड़ा सा अभी चखूंगी, इसमें नमक वगैरह कैसा है। बहुत अच्छा लग रहा है और 1 घंटे बाद तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। अभी तो इसमें अदरक का जो रहता है वो गया है अंदर और गला एकदम खुलकर साफ हो जाता है। तो ये बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक, बहुत ही गुणकारी, बहुत ही लाभदायक अचार है। मैं तो कहूँगी आपसे ठंडियों में, पूरी ठंडियों में इसको ट्राई करिए, इसको बनाइए, इसको खाइए और ये बहुत ही लाभदायक है। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। धन्यवाद।